तो गाइस हमारे पास बेड है, रजाई है, एक छत है, लेकिन तो गाइस आज हम आ चुके हैं उन लोगों के पास जिनके पास छत नहीं है। वो फुटपाथ पे सोते हैं और कड़ी ठंड में वो कांपते हैं। तो आज हम उनको कंबल उठाने वाले हैं। तो आइए मेरे साथ। तो गाइस अभी हम चलते हैं हमारे दूसरे लोकेशन पे। तो गाइस अभी हम जा रहे हैं। तो आइए मेरे साथ। कैमरामैन प्लीज आगे जाइए। तो आइए मेरे साथ चलते हैं। तो गाइस अभी दूसरा हम लेके आते हैं गाड़ी में से। गाइस अभी हम आ चुके हैं दूसरा भी लेके। तो आइए चलते हैं। तो गाइस इनको भी हमने उठा दिया है। तो चलिए दूसरे लोकेशन पे। तो गाइस अभी हम अपनी दूसरी लोकेशन पे आ चुके हैं। चलिए। तो गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं अपनी तीसरी लोकेशन पे। गाइस इनको भी हमने उठा दिया है ब्लैंकेट। तो आइए अभी हम चलते हैं अपने चौथे लोकेशन पे। तो गाइस अभी हम आ चुके हैं हमारी चौथी लोकेशन में। तो आइए। तो गाइस मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। ऐसा सुकून आज तक नहीं मिला। बहुत धुआं हो रखा है गाइस। ठंड का मौसम है बहुत। और मैंने इतना बड़ा जैकेट पहना है फिर भी मुझे बहुत ठंड लग रही होगी। तो इन लोगों का तो क्या हो रहा होगा। तो गाइस इसी के साथ आज का ये वीडियो खत्म होता है। ये इन सब की मदद करके मुझे बहुत खुशी हो रही है। आप देख सकते हैं कि ये कैसे फुटपाथ पे सोए हैं इतनी कड़कती ठंड में। मैंने इतनी मोटी मोटी जैकेट पहनी है लेकिन मुझे फिर भी इतनी ठंड लग रही है। तो इन लोगों का क्या हो रहा होगा। गाइस आपको भी ये मदद करनी चाहिए। तो गाइस आप भी अपने आजू बाजू के अपने आसपास के एरिया में जाइए और
इनको ऐसे ही मदद करिए जितनी आपसे हो सके। तो गाइज मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून।